अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बड़ा मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्त ये गाड़ी सिखा देते हैं आपको आज है। ये गाड़ी जो है कैसे चलाया जाता है तो उसको तो मैं बता दूंगा आपको। क्या तो इस गाड़ी के बारे में बता देते हैं आपको, ठीक है ना आज, और सीख लीजिए क्योंकि यहाँ पर आने के बाद जो है ये गाड़ी सब ज़्यादा चलता है, ऑटोमेटिक है। ठीक है दोस्त, और ठंडी लग रहा है इसके लिए हम टोपी उपी 2-3 स्वेटर विटर लगा लिए हैं दोस्त। ठीक है, सुबह का टाइम है, देखें इधर भी धुनी लगा हुआ है। तो लीजिए सब कुछ बता देते हैं कैसे चलाना है गाड़ी। ठीक है दोस्त, ब्रेक देख रहे हैं दो ही है, एक ये ब्रेक है, एक्सीलरेटर है। एक ही पाँव से काम करना है, ऐसे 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 ऐसे, बस ये पाँव इधर रख देना है ऐसे करके देखिए। ओके, इसको ऐसे ऐसे, ठीक है दोस्त, यही पाँव चलाना है। क्या दिक्कत है, ऐसे रख दीजिए बस। ऐसे देखिए मेरा पाँव कैसे रखा हुआ है, आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए कैसे रखा हुआ है मेरा पाँव। ठीक है, एक पाँव इधर है, आराम से रखा हुआ है, और एक पाँव इससे बस, और कोई दिक्कत ही नहीं है। बस आइए, और इसमें जो है बता ही दिए कैमरा वैमरा रहता है ये सब। सुबह सुबह उठिएगा, गाड़ी वाड़ी जो है साफ उफ कर दीजिएगा। मैं चलाता हूँ वो गाड़ी, कपिल का ये गाड़ी है, एक कपिल लेके जाता है ऑफिस बेस दोस्त। मैं वीडियो दिखाया हुआ, देखिए इधर का नज़ारा कुछ इस तरह है दोस्त। ठीक है, आ सकते हैं भाई। गाड़ी खाली अपना ये होना चाहिए भाई, दिमाग होना चाहिए कि हाँ वह गाड़ी चला लूँगा। ठीक है ना, हम यहाँ आ जाएंगे। ठीक है, ये ऐसे घुमाएंगे, ऑटोमेटिक कार का सिस्टम है। ऐसे देखिए चाबी ऐसा रहता है, इसमें यही चाबी है, समझ गया। ऐसे घुमाएंगे, स्टार्ट हो जाएगा। ओके दोस्त, और ये सब हो गया स्पीड का। और ये देख लीजिए ऑटोमेटिक सिस्टम में कैसा कैसा रहता है। ये तो है पेट्रोल का, ठीक है, ये पेट्रोल का है, समझिए ना। और ये गाड़ी में ऐसा सिस्टम है, इससे फ़ोन से बात कर सकते हैं। ठीक है, ये फ़ोन का है, जैसे फ़ोन लगाना हो मोबाइल से कनेक्ट करिए और स्पीकर में बजाइए। ठीक है, ये भी फ़ोन का ही है, आवाज़ कम करना ज़्यादा करना ये वो है। देख लीजिए, ये देखिए फ़ोन का है सिस्टम। और ज़्यादा जानकारी आपको ये इंडिकेटर है। ठीक है, इधर जैसे लेफ़्ट जाना है तो ऐसे करेंगे, राइट जाना है तो ऐसे करेंगे, यही सब करना है। ठीक है दोस्त, ये सब सीख लीजिए। और ये तो हो गया एसी। और ये जो है जैसे पीछे है ना, पीछे इधर अगर वो देखना है तो आपको पीछे मुड़ी घुमाने का ज़रूरत नहीं है, ऐसे करके देखने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, आप इसमें देख लीजिए। ठीक है, जैसे बैक करिएगा तो इसमें दिखाएगा कि हाँ। और ये देखिए, ये जो है क्या है, ये टाइमिंग है। ठीक है, इतना बज रहा है, 8 बज रहा है। और ये मिरर है, लेकिन ये कोई फ़ायदा नहीं, जब इसमें ही दिखा रहे तो कोई फ़ायदा नहीं। और इसका गियर देख लीजिए कैसा है दोस्त, इसमें प्रेस करने वाला है, ऐसे प्रेस करिएगा, ऐसे खींचना पड़ता है। ओके, समझिए। तो अब ये रहने देते हैं। और बाकी ये सब हो गया, जैसे तो ये एसी का हो गया। और ये सब जो है ये बाहर का हवा लेना है। जैसे एसी बंद है, आपको अंदर में नहीं चाहिए, हवा बाहर का लेना है, तो ऐसे डायरेक्ट लिखा रहेगा, समझ लीजिए कि बाहर से हवा खींचेगा अंदर। ठीक है, और ये प्लस माइनस, ये टेम्परेचर, जैसे गर्म ज़्यादा ठंडा करना है वो सब है। और उसके बाद जो है यहाँ पर देख लीजिए, ये ढलान पे गाड़ी चलाने के लिए है दोस्त। और ये एसी का हो गया। ठीक है, एसी लिखा हुआ है ना इस पर, यही सब है। और ये इसको हम खोल के दिखा देते हैं, देखिए कैसे खुलेगा। देखिए खुल गया, इसमें आप सिगरेट पी के रख सकते हैं। ठीक है, इसे बंद कर देंगे। और जो है देख लीजिए, इतना सिस्टम है, ये सब काम ही देगा। और ये बाजा बजाने के लिए, जैसे आप आ रहे हैं तो जैसे ये वॉल्यूम बढ़ाने वाला है,
और ये फ़ोन का है, ये मैप चालू कर सकते हैं, जैसे कहीं जाना है तो इसको दबाइए। फ़ोन का है, देखिए फ़ोन लिखा, फ़ोन करना है तो इसको दबाइए। जैसा समझिए। और ये एसी का हो गया। ओके दोस्त। और आईना है, और इसमें भी जो है सेम सिस्टम है, वही दरवाज़ा कांच खोलने वाला, ऊपर दबाएंगे तो ये दब जाएगा। ठीक है दोस्त। इधर भी सेम सिस्टम है। मान लीजिए आपको जो है मिरर सेट करना है, ये वाला, ये जो मिरर है, तो जैसे हम इसको ये वाला दबाएंगे, जैसे राइट का लेफ़्ट का करना है तो इसको दबा के ये दबाएंगे तो ये उधर होता रहेगा। ठीक है। तो मिरर का हो गया। ऐसे खींचेंगे तो शीशा ऊपर होगा। ठीक है, ठीक है ना, बस। और ऐसे करेंगे तो शीशा नीचे होगा। और यही सब है। इसको दबाएंगे तो पीछे का डिक्की खुल जाएगा। ओके दोस्त। और ये तो देख ही लिए होंगे, ये जो है पाँव सब वाला है ना, तो गाड़ी स्टार्ट कैसे करना है ये समझ गए ना। चाबी है, ये गाड़ी सब ज़्यादा चलता है। और ये जो देख रहे हैं ये क्या है, ये पेट्रोल जो भरिएगा तो पी लिखा हुआ है ना, सब में लिखा रहता है, कोई ऐसा दिक्कत नहीं है। और ये जो है ऑटो वाला है, ऑन ऑफ ये सब का कोई है ही नहीं। जैसे हाई करना है तो इसको ऐसा कर दीजिए, लाइट को हाई करना है उसके बारे में। ठीक है ना दोस्त। और ये बटन है, ये लॉक करने के लिए। देखिए गाड़ी लॉक हो गया, बोलेंगे खुल गया। ठीक है दोस्त। अब क्या देखिएगा, ये सब जो है, और इसमें सीट इतना है, देख लीजिए। ये गाड़ी सब ज़्यादा चलते हैं। देखिए गाड़ी का ये नाम है अपोर्ची। ठीक है, तो देख लीजिए। हाँ तो दोस्त, आज का उम्मीद करते हैं दोस्त गाड़ी के बारे में जो बताया आप सीख गए होंगे। ठीक है ना, तो कमेंट करिएगा, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करिएगा। जिसको आना है ऑटोमेटिक कार में कैसा सिस्टम है उसको थोड़ा बता दीजिएगा। और ऐसे जो है आपका सीट एडजस्ट करने के लिए भी है यहाँ पे। जैसे जो ये देखिए इसमें कैसा सिस्टम है, इसको हम ऊपर करेंगे, ये देखिए हम ऊपर हो रहे हैं, देखिए। ठीक है, नीचे करेंगे, देखिए नीचे, देखिए कैसा सिस्टम है, देखिए ऐसे ऊपर नीचे करने के लिए है दोस्त। ठीक है, तो आप लोग ही आइए और मैं थोड़ा बताता हूँ, बहुत ध्यान से आ रहे हैं तो देखिए बताते हैं, तो ध्यान से ये सब जितना बताए हैं ध्यान रख लीजिए कि हाँ भाई इतना इतना सिस्टम है गाड़ी में। ठीक है ना, ध्यान नहीं रखिएगा तो यहाँ पे आके कौन कौन जगह पे क्या है, कहाँ पे क्या है पता नहीं चलेगा। ठीक है, वीडियो को एक दो बार स्किप करके रोक रोक के देखिए तो आपको जल्दी जो है पता चल जाएगा दोस्त। और ये देखिए, ये जो है लाइट वाला है, ये सब जो है ये दबा देंगे तो लाइट जलने लग गया। देख लीजिए, ये दरवाज़ा खोलने के लिए है। ठीक है, ये सब गाड़ी यहाँ पे ज़्यादा रहता है, तो उसी हिसाब से हम बोले चलिए थोड़ा ऑटोमेटिक कार का सिस्टम थोड़ा बता देते हैं दोस्त। मेरा गाड़ी में तो देख लिए होंगे, मैंने एक वीडियो में बताया मेरा गाड़ी कैसे स्टार्ट करना है। ये गाड़ी में अलग सिस्टम है, ये गाड़ी भी ज़्यादा चलता है सऊदीया में। ठीक है, और ये सब एसी उसी का तो बता ही दिया। और क्या है, खाली चाबी लगाओ, ब्रेक पे पाँव डालो और ये गियर जो है खींच दो, बस हो गया। और क्या दिक्कत है, कोई सिखाएगा नहीं दोस्त। सीखने में ऑटोमेटिक कार ईजी है, इंडिया से बहुत ईजी है। ठीक है ना, बस ब्रेक पे पाँव डालिए, इसको खींचिए। ठीक है, और यहाँ पे देख लीजिए पी लिखा हुआ है, आर लिखा हुआ है, तो इसको पी पे है। ठीक है, पार्किंग में लगा हुआ है गाड़ी, आर लिखेंगे, यहाँ पे लेंगे तो रिवर्स हो जाएगा। न्यूट्रल है, ये डी है, बस यहाँ पे रखेंगे डी, यहाँ नहीं लेना, ये सब खाली रहता है। समझ गए, तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। ऑटोमेटिक कार चलाने बहुत ईजी है। रिवर्स में क्या है, गियर लगाओ फिर ये करो। ठीक है ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसमें खाली ब्रेक पे पाँव डालिए, बस खींचिए और हैंडल पकड़िए, चलते रहिए। ठीक है दोस्तों, लीजिए हमको जो है गाड़ी जो है अभी दिख रहे हैं, सरफ उरफ मारे हैं, दिख रहे हैं गंदा है, सरफ मारे हैं। अभी जो है धोना पड़ेगा इसको, जो है कपड़ा मार देंगे। सरफ मार दिए पहले, गंदा बहुत था, और कपड़ा मार देंगे, बस काम खत्म। तो लीजिए दोस्त, कमेंट करिएगा, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा, ताकि उन लोग को भी पता चले कि यहाँ पे आने से पहले ऑटोमेटिक कार में क्या क्या सिस्टम है। ठीक है ना दोस्त, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए दोस्त। लीजिए तो बाय बाय।